All right, ma'am, you can start. Okay. So it's a warm welcome and fresh morning to everyone present in today's lecture series. Since last 3 to 4 weeks, our students, Atacon Student Wing Committee, conducting the research stat lecture series. The knowledge shared by the respected guest speaker definitely helpful for each and every student. For today's lecture, we have our most favorite speaker, Dr. Kiran Tavlare, sir. So I like to welcome Dr. Kiran Tavlare, sir. Welcome Dr. Kiran, sir, for today's lecture. Before starting our lecture, I just like to briefly introduce Dr. Kiran Tavlare, sir. Sir is the associate professor in Kriyasharya department from Shri IIT. पिछले बार किया था ना बेटा introduction पिछले बार किया था अभी short में बता दो बस अभी introduction मत करो इतना बड़ा है ना yes, पहले पहले lecture में किया था बस हो गया काफी okay sir so I just like to without wasting our time I just like to welcome Dr. Kiran sir to start your today's lecture series sir yes thank you actually first of all I am very much thankful to first of all ATA and then student wing of ATA ओके जो इतना अच्छा काम कर रहा है स्टूडेंट के लिए और सब शेड्यूल टाइम टू टाइम चल रहा है ना तो इसमें जैसे सूर्यवंशी सर है मनोज सर है और चंद्रकर सर गौरव सर है सब लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं है ना तो सभी जो भी हमारी खास मेंबर और पूरी बॉडी है इसके लिए काम कर रही है और हम भी चाहते हैं कि स्टूडेंट इसके इसका बहुत अच्छे से फायदा लेना चाहिए इसलिए अगेन Without wasting time, we will start direct lecture. Okay. आज के लेक्चर की थोड़ी विशेषता ये कि मुझे बीच में मेरा कैमरा ऑफ करना पड़ेगा क्योंकि मोस्ट ऑफ द कैलकुलेटिव वर्क है ना तो मैं फोल्ड करता हूँ और अपना ये स्टार्ट करता हूँ लेक्चर ठीक है चलो थैंक यू ओके बेटा screen are visible please check yes sir your screen is visible sir okay okay one second I maximize it okay okay today's our lecture is fundamentals of hypothesis testing बेसिकली नाम से कुछ भी पता नहीं चलता कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है इस लेक्चर में इसको हम इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स भी कहते हैं इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स मतलब हमने जो भी स्टडी की है ओके उसके रिजल्ट्स कैसे आउटकम जो है वो कैसे दिखाना है उसको कैसे अंडरस्टैंड करना है तो हम इसके बेसिक से स्टार्ट करते हैं और धीरे धीरे एंड तक जाते हैं ओके तो फर्स्ट ऑफ ऑल adjust all this thing not possible I think one second okay first slide statistics has two major categories okay we discuss about the complete statistics statistics ke sirf do part hote hain फर्स्ट इज डिस्क्रिप्टिव एंड सेकंड वन इज इन्फेरेंशियल मतलब अगर आपको किसी ने पूछा कि स्टैटिस्टिक को दो पार्ट में डिवाइड करके बताओ तो फर्स्ट इज डिस्क्रिप्टिव एंड सेकंड इज इन्फेरेंशियल ओके डिस्क्रिप्टिव मीन्स जहां पर हम जस्ट ग्राफिकल प्रोसीजर्स की हेल्प कर लेते हैं एंड दिस ग्राफिकल प्रोसीजर यूज फॉर डिडक्ट और रिड्यूस अवर डाटा एंड प्रेजेंट इन पर्टिकुलर फॉर्मेट बट इन केस ऑफ इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक Here we draw inferences, we draw conclusion, we draw result. You know for what? Because we want to generalize our result to a public domain. Because see here, this is population and this is sample. We drawn out this sample from this population. Okay, but if this population is very small. Or this is not distributed all over the population. We cannot generalize our result to this population. Okay, then how can we decide? First, we calculate the sample size properly. Just assume we calculate our sample size properly. Just assume. Then
we use the parametric and non-parametric test, that is inferential statistics, and on the basis of that inferential statistic, we can say that this result directly apply to this population, or we generalize our result to the population. Okay. Next one is descriptive measures. There are two parts. First is descriptive and second is inferential. First of all, we discuss about descriptive. Under descriptive measures, there are two subsections. First one is center tendency. Sorry. And second one is variability. Center tendency means kya? So just show here. This is just assume this is a normal curve. Okay. And this is mean or center point of that normal curve. Okay. Then they are computed to give a center around which the measurement in the data are distributed. Matlab, agar ye jo jitne bhi SD vagaira hai, agar center ki taraf aa rahe hai, to this is called center tendency of measurement. Okay. That is centripetal. And centrifugal means away from the center, it's called variability. They describe the data spread. It is also called as data spread from central to far. Okay. So, yahan tak yaad hoga sabko. Number one, statistic do part mein divide karna hai, descriptive and inferential. Then descriptive again divided into center tendency and the variability. Center tendency means center mein aana, sabhi abhi center mein kitne जो भी हमारी SD वगैरह है वो कितने अट्रैक्ट है सेंटर की तरफ कितने है, और वेरिएबिलिटी मतलब सेंटर से कितने दूर है. ये दोनों टर्म थोड़ी सी अलग अलग है. सेंटर टेंडेंसी में क्या आता है? मीन, मीडियन, मोड, राइट. फिर वेरिएबिलिटी में क्या आता है? रेंज, इंटरक्वार्टर रेंज, राइट. फिर SD, MD, SE, ये सभी वेरिएबिलिटी में आते हैं. चलो ये हो गया. नेक्स्ट, डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक में बेसिकली दो कॉम्पोनेंट होते हैं. अगर आपका डाटा क्वालिटेटिव है तो एक, और क्वांटिटेटिव है तो एक. आपको नाम से ऐसा लग रहा था कि डिस्क्रिप्टिव मतलब सिर्फ मैं क्वालिटेटिव की बात कर रहा हूं, पर नहीं. अगर आपका डाटा क्वालिटेटिव है या क्वांटिटेटिव है तो उसके हिसाब से हम क्या डिराइव करते हो. देखिए, क्वालिटेटिव होगा तो श्योर है कि एक तो नॉमिनल होगा या ऑर्डिनल होगा, राइट. नॉमिनल होगा तो हम प्रोपोर्शन निकालते हैं, और ऑर्डिनल होगा तो मोड या इंटरक्वार्टर रेंज या रेंज निकाल सकते हैं. ओके. और प्रेजेंटेशन के लिए हम प्रेजेंटेशन सेम रहेगा, पाई डायग्राम, बार या हिस्टोग्राम, जो भी है, ये फिक्स है, आपको याद है. क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव के हिसाब से ये ऑलरेडी डिसाइडेड है, और आप सभी को याद है डाटा प्रेजेंटेशन के दो मेथड होते हैं ना, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव, राइट. हाँ, उसके ऊपर अभी डिस्कस नहीं करते. सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके. सेकंड, जहां पे क्वांटिटेटिव डाटा है लेकिन कंटिन्यूस होने के बावजूद भी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, एंड सेकंड वन इज कंटिन्यूस होने के बाद नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. ओके. ये बेसिक डिफरेंस समझ. ऊपर का डाटा क्वालिटेटिव था, नो प्रॉब्लम, लेकिन यहाँ पर कंटिन्यूस था, मतलब वेट अगर लिखना है तो 72.2 केजी है ना. तो यहाँ पर इसको यूनिट है केजी का, और पॉइंट में हम लिख सकते हैं ना. दैट्स व्हाई दिस टाइप ऑफ डाटा कंसिडर अंडर द कंटिन्यूस डाटा. तो दोनों मैंने दोनों जगह लिखा है कि डाटा कंटिन्यूस है लेकिन नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं है, ये कैसे देखना मैं आगे पढ़ाता हूँ, ये आगे की बात करते धीरे धीरे. अब यहाँ पे इतना याद रखिए कि अगर कंटिन्यूस है तो हम मीन और एसडी तक जा सकते हैं, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड है तो कंटिन्यूस विथ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड. लेकिन कंटिन्यूस है लेकिन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, मतलब नॉर्मल का डज नॉट फॉर्म, तो उस कंडीशन में आई क्यू आर और रेंज की जगह और एक ऐड कर सकते हैं मीडियन जस्ट बस, लेकिन यहां पर हम मीन और एसडी नहीं निकाल सकते. क्लियर? अगर आप लोगों को ना, आप मुझसे बात करेंगे, लेक्चर चालू है तब तो और अच्छा लगेगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. नेक्स्ट है डिस्क्रिप्टिव एंड इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक का और क्या खासियत है. डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इंक्लूड मेथड ऑफ समराइजेशन एंड डाटा डिडक्शन. जैसे मैंने पहले कहा था, हम समराइज कर रहे हैं और डाटा को डिडक्ट भी कर रहे हैं, मतलब कम भी कर रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, मैंने अगर आपको एक एग्जाम्पल दिया कि कुछ मेल और फीमेल ऐसे लाइन से, मेल फीमेल बहुत सारे हजारों, और इनके सामने इनके वेट्स हैं,
है ना, 50 kg, 70 kg, लाइक दैट। तो ये डाटा अगर हमको डिस्क्रिप्टिव मेजर में यूज करना है, क्योंकि डाटा तो क्वालिटेटिव है, नो डाउट, है ना, क्योंकि सिर्फ मैंने क्वांटिटेटिव, लेकिन हमको डिस्क्रिप्टिव मेजर में कैसे डालना है ये बताना है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, तुरंत एक ग्राफ बनाएंगे, एक मेल और एक फीमेल का, तो इसमें कितने, इसमें कितने, तो इतना सारा जो भी 10-12 पन्ने हैं, इसके अलावा हम जस्ट एक ग्राफ में बता सकते हैं, डिस्क्रिप्टिव मेजर्स में डाटा को समराइज कर सकते हैं, डाटा को डिडक्ट कर सकते हैं। ओके, पर्पस के पर्पस टू डिस्क्राइब डिस्ट्रीब्यूशनल कैरेक्टरिस्टिक्स लाइक सेंट्रल टेंडेंसी, मीन, मीडियन, मोड, या फिर वेरिएबिलिटी ऑफ मेजर्स, रेंज, एसडी, एससी, एमडी और क्वार्टाइल। ओके, एंड शेप ऑफ द अंडरलाइनिंग डिस्ट्रीब्यूशन इज ग्राफ। हमारा पर्पस फिक्स है डिस्क्रिप्टिव में, एक तो सेंट्रल टेंडेंसी होगा या फिर वेरिएबिलिटी होगा, इसको हम यहीं तक कर सकते हैं। सेकंड पार्ट जो आज का हमारा लेक्चर है वो इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स, इंक्लूड्स एस्टिमेशन, मतलब मेथड ऑफ एस्टिमेशन एंड हाइपोथेसिस टेस्टिंग। मेथड ऑफ एस्टिमेशन मींस इसमें दो पार्ट होते हैं, एक तो पॉइंट इंटरवल पॉइंट एस्टिमेशन या इंटरवल एस्टिमेशन, ओके, और लास्ट होता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग, जिसके ऊपर आज हम बात करने वाले, या हाइपोथेसिस टेस्टिंग के ऊपर खासकर, उसमें भी, क्योंकि ये छोटा पार्ट है। पर्पस टू जनरलाइज द सैंपल रिजल्ट टू द यूनिवर्सल और आवर लार्ज पॉपुलेशन। ये मैंने पहले एक्सप्लेन किया था कि हम सब क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको सिर्फ जनरलाइज होना है और करना है, तो ये सिर्फ इंफरेंशियल स्टैटिस्टिक बता सकता है। ओके, नेक्स्ट वन, नंबर वन, पॉइंट एस्टिमेशन। फॉर एग्जांपल, द प्रीवेलेंस ऑफ द एचआईवी इन तमिलनाडु वाज 1.8% इन 1998। पॉइंट एस्टिमेशन दिया कि 1998 में सिर्फ एक ही दिया 1.8, कई रेंज नहीं, कुछ नहीं। प्रीवेलेंस कितना था एचआईवी का, तो 1.8 था तमिलनाडु में। देन इंटरनल या इंटरवल एस्टिमेट, द प्रीवेलेंस ऑफ द एचआईवी इन तमिलनाडु इन 1998 वाज 1.8, बट आगे क्या लिखा है, एट 95% ऑफ कॉन्फिडेंस इंटरवल। ओके, तो 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल देने से यहां पर एक रेंज आ गई, क्या आ गई, एक रेंज आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, क्योंकि हम कैसे लिखते हैं कि जेड की वैल्यू अगर 1.96 है और प्लस माइनस हमारा जो भी एसी आई एसडी है वो हम यहां पर नोट करते हैं। ओके, तो ये प्लस माइनस होता है, मतलब प्लस भी इतना और माइनस भी उतना ही, इसलिए हमको एक रेंज मिलती है, इंटरवल एस्टिमेट कहते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट हाइपोथेसिस टेस्टिंग, जो आज हम बात करने जा रहे हैं, तो फॉर हाइपोथेसिस टेस्टिंग वी यूज द स्टैटिस्टिकल टेस्ट। ये तो आपका क्लियर होगा एक पॉइंट कि करते हैं, कौन सी करते हैं, आगे बता दो। स्टैटिस्टिकल टेस्ट इज नेसेसरी टू ड्रॉ द वैलिड कंक्लूजन, ये भी आपको आ गया आइडिया। स्टेप्स ऑफ हाइपोथेसिस टेस्टिंग, नंबर वन, व्हाट इज मीन बाय नल हाइपोथेसिस, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस, जो हमने हमारे लास्ट लेक्चर में देखा था। ओके, नल हाइपोथेसिस के अल्टरनेटिव क्या है, चूज सैंपल स्टैटिस्टिक्स, देन चूज द लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, व्हाट इज मीन बाय लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, कंप्यूट द टेस्ट ऑफ स्टैटिस्टिक्स, फाइंड अ रीजन ऑफ रिजेक्शन एंड टेक अ डिसीजन। तो ये इसके अंदर स्टेप्स होती है, आपको स्टेप्स याद नहीं करना है, मैं आगे जो एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो आपको समझना है। नंबर वन, हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस आपको याद है, सिंपल डायरेक्शन ऑफ रिसर्च, ऐसा हमारा कोड था, सिंपल, कॉम्प्लेक्स, डायरेक्शनल, नॉन डायरेक्शनल एंड नल एंड अल्टरनेटिव। अल्टरनेटिव इज ऑल्सो कॉल्ड एज रिसर्च हाइपोथेसिस, ये इसके टाइप्स थे। लेकिन उसमें और एक था जो खास हमको याद रखना था कि वन टेल स्टडी और टू टेल स्टडी में हम हाइपोथेसिस कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमने एक अगेन नॉर्मल कर्व ड्रॉ किया था और यहाँ पे मैंने बताने की कोशिश की थी, मैं बार बार रिपीट करूंगा, आप टेंशन मत लीजिए, आप जस्ट मेरे साथ चलिए। हमने एक एग्जांपल लिया था कि 5% अल्फा होता है, मैं बाद में और एक्सप्लेन करूंगा अल्फा क्या है, अभी जस्ट समझ लो। तो 5% जब होता है तो इधर होता है 0.025 एंड 0.025 दोनों तरफ से। ओके, तो दोनों तरफ से अगर आप 0.025 करते हो तब इसको हम टोटली बोलते हैं कि 5% होता है अल्फा, या एरर 5% होता है। ओके, तो द डिफरेंस कुड बी आइदर डायरेक्शन,
अगर रहा तो 5% डायरेक्टली, और बोथ साइड रहा तो 0.02%। आप बोले सर इससे क्या फर्क होने वाला है, कुछ अंदर कैसे बना, इधर बना या वन साइड बना, क्या फर्क गिरता है? फर्क गिरता है, देखिए एक लड़का यहाँ पर खड़ा है, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ओके, इसको इधर जाना है 3 साइड तक, ओके, और इधर जाना है 3 स्टेप, है ना? तो ये हो गया 2 साइड। अब इसको 2 साइडेड हाइपोथेसिस या 2-tailed स्ट्रेटजी जैसा देखिए, है ना? लेकिन इसका टारगेट है फॉर एग्जांपल इसको पहुंचना है यहां पर, ये बंदे को यहां पहुंचना है, और इधर भी, इधर जगह नहीं मेरे स्क्रीन पे, ऐसा अंडरस्टैंड करो कि उधर भी एक मंदिर है उतनी दूरी पे। अगर हम 2-tailed स्टडी करते हैं ओके, तो रिजल्ट जल्दी अपियर नहीं होते, लेकिन अगर हम 1-tailed करेंगे तो ये रिजल्ट जल्दी यहां तक भी पहुंच सकते हैं, क्योंकि ये वाला जो साइड है ये साइड यहाँ पे नहीं होती, तो कभी कभी जल्दी रिजल्ट अपीयर हुए ऐसा लगता है। इसीलिए स्टैंडर्ड जर्नल में आपको 1-sided स्टडी अलाउ नहीं है, ओके, मतलब 1-tailed स्टडी अलाउ नहीं, खास करके जब हम प्लासिबो कंट्रोल ग्रुप में लेते हैं, तो जब भी प्लासिबो कंट्रोल ग्रुप में इसका मतलब 1-tailed स्टडी है, तो ऐसे स्टडी को कोई भी बेनिफिट्स नहीं होता ऐसे स्टडी का, राइट? नेक्स्ट, व्हेन देयर इज अ सम श्योर वे टू नो इन एडवांस दैट द डिफरेंस कुड बी ओनली बी द वन डायरेक्शन दैट इज ए ग्रेटर देन बी, द टेस्ट इज कॉल्ड एज 1-tailed। आई ऑलरेडी टोल्ड यू, व्हेन यू कंसीडर द बोथ द पॉसिबिलिटीज, बोथ पॉसिबिलिटीज अगर हम कंसीडर करते हैं तो इट्स कॉल्ड 2-tailed स्टडी, एंड दैट्स व्हाई मोस्ट जनरल जर्नल्स ओनली एक्सेप्टेड द 2-sided स्टडी और 2-way स्टडीज। दिस इज नॉर्मल कर्व, ओके, नॉर्मल कर्व की जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स से बताइए फटाफट। नंबर 1 बेल शेप, ओके। नंबर 2 नेवर टचेस द बेस लाइन। नंबर 3 सिमेट्रिकल होता है, राइट, सिमेट्री। इसके बाद ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट मैं ड्रॉ कर रहा हूं, ये होता है कॉन्वेक्स, और कॉन्वेक्स से एक हल्का सा इन्फ्लेशन आता है जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, परपेंडिकुलर डाला है उस कॉन्फ्लेक्शन से, ओके? तो ये जो कॉन्फ्लेक्शन होता है जैसे परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं वो होता है प्लस माइनस 1 SD, करेक्ट? Krishna sir, is it audible? Yes ma'am, sir is not audible. Yes sir. हेलो हेलो कृष्णा, हेलो, हाँ काय झालं कृष्णा? सर सर डिस्कनेक्ट झालेत, परत करतायत कनेक्ट। ओके, तू बोललाय सरांसोबत? बोलतोय सर, बोलतोय। ओके
सर सर जॉइन जॉइन हो रहे हैं सर का थोड़ा हाँ नेटवर्क इशू आ गया। हाँ डाले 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 हाँ हो गया, जॉइन भी हो गया। यस सर ओके सर थैंक यू। स्क्रीन विजिबल है? यस सर यस सर ओके ठीक है। हाँ हेलो हाँ आवाज आ रहे हैं मैडम? यस सर यस सर। क्या राउटर चला गया? राउटर चला गया था। ओके ये है नॉर्मल कर्व, यहाँ तक हम आए थे ठीक है ना। हम आगे चलते कॉन्फिडेंस लेवल, व्हाट इज मीन बाय कॉन्फिडेंस लेवल। नेटवर्क गया ना तो बहुत डिस्टर्ब हो जाए ठीक है। कॉन्फिडेंस लेवल the level of hope or expectation fixed at sufficient high level while dealing with the sample means confidence level mujhe aapko samjhana hai theek hai is the degree of the assurance for and the interval to contain the value of the parameter there is no way to achieve the 100% confidence internationally acceptable confidence level is 95% or we can say that confidence level is 1 minus alpha। मैं कॉन्फिडेंस लेवल आपको अगले स्लाइड में लाइवली समझाता हूँ ठीक है। फिर लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, ये दूसरा कॉन्सेप्ट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, ये क्यों यूज करती है समझ लो पहले। लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस, द प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट इज हाई, वी से इट इज कॉमन, कॉमन मीन्स नॉट रेयर ओके। मतलब जब भी हमारा इवेंट नॉट रेयर होगा, नॉट रेयर मीन्स कॉमन होगा मीन्स नॉन सिग्निफिकेंस ओके। इफ द प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट इज लो वी से इट इज अनकॉमन। एक्चुअली उल्टा होता है थोड़ा सा। फॉर एग्जाम्पल हम अगर ऐसी बात करते कि मेरी पास होने की प्रोबेबिलिटी 95% है ओके, पास होने की प्रोबेबिलिटी। लेकिन स्टैटिस्टिक्स में क्या होता है हम बताते हैं कि मेरे फेल होने की प्रोबेबिलिटी 5% है ओके। मतलब फेल होने की जो प्रोबेबिलिटी वो 5% ऐसा बताना पड़ता है। तो ये जो इवेंट है कौन सा फेल होने का जो इवेंट है ये जितना रेयर होगा रेयर होगा मतलब 4% 3% 2% 1% लाइक दैट कम कम होगा फेल होने का इवेंट। जितना इवेंट रेयर होगा उतना ही आपका रिजल्ट सिग्निफिकेंट होगा समझा। तो और जितना ये इवेंट बढ़ेगा मतलब कॉमन होगा या नॉट रेयर होगा, वर्ड ऐसे याद करना आपको, नॉट रेयर कॉमन नहीं होगा, नॉट रेयर होगा मतलब 10% 15%, तो ऑब्वियसली योर पासिंग होने की जो कैपेसिटी या जो रिजल्ट की कैपेसिटी पास की वो कम हो जाएंगी, दैट इज नॉन सिग्निफिकेंट हो जाएंगे ओके। If the probability of the event is low, we say it is uncommon, that is rare, means significant. The p-value at which an outcome regarded as significant is called significant level. Okay. Level of significant normally we can understand only by these two sentences: a rare event or outcome called as significant and non-rare. हेलो किरण सर, सर यू आर नॉट ऑडिबल। सर यू गॉट डिस्कनेक्टेड अगेन।
ओके आवाज आ रहा है अभी? यस सर यू आर ऑडिबल नाउ। रेयर इवेंट सिग्निफिकेंट, नॉन रेयर इवेंट नॉन सिग्निफिकेंट। ओके, देयर इज पी वैल्यू एंड इट्स वर्डिंग। फॉर एग्जांपल व्हेन पी ग्रेटर देन 0.05 दैट इज नॉन सिग्निफिकेंट। जैसे मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था, ये एग्जांपल से आपको समझ में आ जाएगा। आप यहाँ पे जस्ट इमेजिन करिए कि फेल होने की जो प्रोबेबिलिटी है या पी वैल्यू है, जब ये ग्रेटर देन 0.05 होंगी तो नॉन सिग्निफिकेंट होगा। मतलब आपकी पास होने की कैपेसिटी इतनी कम हो जाएंगी कि उसको हम स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट नहीं बोल सकते। ओके, 0.012 0.05 सिग्निफिकेंट। अगेन माय इंटरनेट कनेक्शन सेइंग अनस्टेबल, होप सो इट विल बी कंटिन्यू फॉर 1 hour और 45 मिनट्स। देन हाईली सिग्निफिकेंट एंड देन वेरी हाईली सिग्निफिकेंट। ओके, मीनिंग ऑफ पी वैल्यू, वी वुड बी रॉन्ग इन 5% केसेस ओनली इफ वी प्लेस द पॉपुलेशन वैल्यू विद इन 95% कॉन्फिडेंस लिमिट। ओके, मतलब कॉन्फिडेंस लिमिट कितना हमारा? 95%। ओके, तो अगर आप एक एक्सपेरिमेंट 100 टाइम्स अगर करते हो तो 95 टाइम्स आपको सेम रिजल्ट मिलने चाहिए इन केस, बट 5% देयर इज अ बाय चांस रिजल्ट होते, तो इज कॉल्ड, मतलब वी वुड बी रॉन्ग इन 5% केसेस, दैट इज द अल्फा एरर। ठीक है, तो ये विद इन 95% कॉन्फिडेंस लिमिट हम बात करते हैं क्योंकि यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है। पी इंडिकेट्स द प्रोबेबिलिटी ऑफ रिलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑकरेंस of the difference by chance. In case, just imagine करिए कि हमने confidence limit हमारी 95 fix की है, लेकिन अगर 100 में से 94 times आपको same result मिला, मतलब जो चाहिए था वो, लेकिन 6 times आपको नहीं मिला, लेकिन आपने आपकी confidence limit set की थी 95% पे, okay? तो भी ऐसे result को हम non-significant result कहते हैं, because here p greater than 0.05, that is 5%. जबकि फर्क कितना है? 94 and 95, 1% का। अगर आपने आपका कॉन्फिडेंस लेवल पहले या कॉन्फिडेंस लिमिट पहले 90 पे अगर सेट की होती, 90 पर है ना, बिकॉज ये अपने को 80 से अलाउ है, अलाउ कर सकते हैं हम 80 से। अगर आपने 90 पे अगर फिक्स की होती तो पी एब्सोल्युटली पी जो है आपका 10% हो जाता था एंड पी वैल्यू लेस देन 0.5 हो जाती थी, मतलब स्टैट के लैंग्वेज में, राइट? तो फिर भी हमारा काम हो जाता। लेकिन अगर हमने 95% कॉन्फिडेंस लिमिट पे काम कर रहे हैं तो जो हमने लिखते हैं हम सिनॉप्सिस में या बिफोर स्टार्टिंग द रिसर्च, उसी के ऊपर हमको फोकस करना होता है कंटिन्यू। ठीक है, टाइप 1 टाइप 2 एरर, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट था टाइप 1 टाइप 2 एरर। ठीक है, इसके पहले लिखा थी ब्लैंक्स, मैंने स्लाइड डाली थी यहाँ पे, हाँ ये ब्लैंक साइड है, पर इसको समझाता हूँ फिर आगे चलते हैं। ये है नॉर्मल कर्व, जैसे आपने कहा था ये है एस डी सेंटर, राइट? ये +1 -1 +2 -2 एंड दिस इज -3 एंड अगेन +3। ओके, ये यहां से परपेंडिकुलर है, यहां से है, तो ये जो एरिया है कौन सा एरिया? ये वाला एरिया जो सेंटर का है ना, ये है सी आई, कॉन्फिडेंस इंटरवल, समटाइम वी कॉल्ड एज कॉन्फिडेंस लिमिट आल्सो, बट दिस इज अ डिफरेंट टर्म, जस्ट रिमेंबर कॉन्फिडेंस इंटरवल 95%। Just internationally accepted, that's why I will take 95%. At the same time, this area is called region of acceptance. Region of acceptance. And this area is called as P, that is probability, alpha level, that is 5%. Okay, fix as 5%, or level of significance. Level of significance. Or a confidence interval.
हमने एक ये देखा था नॉर्मल करके एक स्पेशलिटी थी, ये यूसी इज वन, ये यूसी मीन्स एरिया अंडर कर्व इज वन, ओके एरिया अंडर कर्व कंप्लीट अगर वन है और अल्फा लेवल अगर फाइव है दैट इज रीजन ऑफ एक्सेप्टेंस इज वन माइनस अल्फा, समझा के देखिए ये यूसी कितना है वन, अल्फा कितना हो गया फाइव, तो बचा कितना वन माइनस अल्फा, ये होगा हमारा रीजन ऑफ एक्सेप्टेंस, ओके ठीक। नेक्स्ट ये एरिया 95% है, इसको हम कॉन्फिडेंस इंटरवल बोलेंगे, मतलब 95 टाइम्स अगर आपके रिजल्ट्स इसी एरिया में आ रहे, ये ट्रू एरिया में जो पॉपुलेशन की रीडिंग है दैट इज पैरामीटर, पॉपुलेशन की रीडिंग को क्या कहते हैं स्टैटिस्टिक्स को, पैरामीटर ना, ओके पैरामीटर्स, और सैंपल का होता है स्टैटिस्टिक्स, ये इधर का एरिया स्टैटिस्टिक्स का, एरिया ऑफ एक्सेप्टेंस या एरिया ऑफ रिजेक्शन, ये बेसिक डिफरेंस है एक्सेप्टेंस रिजेक्शन। तो बहुत स्टूडेंट पूछते हैं कि हमको कैसे समझेगा कि हमारा नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो रहा है, क्योंकि हमने अज्यूम किया था ऑन द बेसिस ऑफ 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल एंड अल्फा लेवल शुड बी फिक्स एट 5%, इन द अदर टर्म वी कैन से दैट पी इज फिक्स एट 0.05, दिस इज अवर नल हाइपोथेसिस। When our null hypothesis will be rejected, at the same time, our alternative hypothesis will be accepted. Right. What is the criteria for rejection of null hypothesis? क्या क्राइटेरिया null hypothesis reject होने का? मैंने अभी बताया था। जब even non-rare, जब even rare होगा तब रियर मतलब p less than 0.05, 0.05 मतलब p जब लिखते हैं तो ऐसा लिखते हैं और आप ऐसा भी समझ सकते हैं जस्ट उसको कि p less than 5%। फॉर एग्जांपल आप रिसर्च कर रहे और आपके रिजल्ट 93 टाइम्स इसी एरिया में, ये कौन सा एरिया आपका पॉपुलेशन का पैरामीटर का ट्रू वैल्यू वाला, ओके जो ट्रू वैल्यू है वो वाला एरिया 93 टाइम्स। अभी भी आप देखिए आपके रिजल्ट ने 95 क्रॉस नहीं किया है, क्योंकि आपने पहले क्या बोला कि कॉन्फिडेंस इंटरवल या लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस आपने कहां फिक्स करके रखी है, लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस आपने फिक्स करके रखी है प्रायर फिक्सिंग एट 95%, मतलब यू अज्यूम व्हेन द रिजल्ट बियॉन्ड 95% और व्हेन योर रिजल्ट क्रॉस 95%, ओके देन एंड ओनली देन यू कैन से दैट यूर नल हाइपोथेसिस इज रिजेक्टेड। मतलब जस्ट इमेजिन करो 93, 94, देन 95.1, एट द सेम टाइम योर रिजल्ट अपीयर्स इन दिस एरिया बोथ साइड रिजेक्शन एरिया। तो जैसे 95 के ऊपर गए आपका रिजल्ट, वैसे ही एट द सेम टाइम जो पी वैल्यू है वो ऑटोमेटिकली पी वैल्यू मीन प्रोबेबिलिटी, पी वैल्यू मत बोलिए उसको सॉरी, जो प्रोबेबिलिटी ऑफ रेयर रेयर इवेंट था वो और रेयर हो रहा है, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट रेयर हो रहा है, इट मे बी 0.045 और 0.04 और 0.001 मे बी। तो जैसे ही रिजल्ट इस एरिया से इधर शिफ्ट हो जाएंगे और आपका नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो जाएगा, एट द सेम टाइम यू एक्सेप्ट योर अल्टरनेट हाइपोथेसिस। और अल्टरनेट हाइपोथेसिस क्या है कैसे मैं सब समझाता हूं धीरे धीरे, लेकिन आप उसको एक्सेप्ट कर लेंगे अल्टरनेट हाइपोथेसिस को, ओके अगर आप उन्हें समझा तो आप पूछ सकते हैं बीच में। अभी हम जाएंगे टाइप वन टाइप टू एरर के ऊपर। जस्ट देख लो कि एक होता है नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड, नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड, मैं समझा तो इसको पूरा याद करके लेता हूं, आप जस्ट ध्यान दीजिए। नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड बट व्हेन व्हेन इट इज ट्रू,
अब देखिए ध्यान देना, नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड व्हेन इट इज ट्रू, दैट इज टाइप वन एरर, वी कम इन फॉर टाइप वन एरर, टाइप वन एरर इज कॉल्ड एज अल्फा एरर. ओके, एट द सेम टाइम नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड बट इट इज फॉल्स, दैट इज देयर इज नो एरर, दिस इज परफेक्ट स्टेटमेंट. नल हाइपोथेसिस हमने रिजेक्ट किया क्योंकि फॉल्स था, नल हाइपोथेसिस अगेन एक्सेप्टेड व्हेन इट इज ट्रू, एक्सेप्ट किया क्योंकि ट्रू था, दिस इज अगेन नो एरर एरिया. एंड लास्ट वन इज नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड व्हेन इट इज अ फॉल्स एंड देयर इज ऑकरेंस ऑफ टाइप टू एरर, दैट इज अ बीटा एरर. इसको समझाना कैसे ये थोड़ा हम ध्यान देंगे. अभी आपको इतना समझ में आ गया होगा कि दो टाइप के एरर होते हैं, टाइप टू एरर एंड टाइप वन एरर. टाइप वन एरर कब कमेंट होता है और टाइप टू एरर हम कब कमेंट करते हैं, ये थोड़ा ध्यान देना. मैं यहाँ पे एक मिनट समझाता हूँ आपको, व्हाट इज मेरा ट्रू. आपको ये तो याद है, देखो आपको याद किया पहले, हम उसकी बात करते हैं कि नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड व्हेन इट इज फॉल्स. फॉल्स मतलब कब रिजेक्ट करेंगे आप नल हाइपोथेसिस को, कौन सा क्राइटेरिया है. अगर आप पी के बारे में बोलिए या कॉन्फिडेंट इंटरवल के बारे में बोलिए चलेंगे. हम तभी रिजेक्ट करते हैं पी लेस देन 0.05. यस, पी लेस देन 0.05. तो ये एकदम आपके लिए क्लियर कट कॉन्सेप्ट हो गया, ये आप ऐसे कैसे याद रख लीजिए. फिर मैं इसको एक्सप्लेन कर दूं आगे और डिटेल, क्योंकि ये मास्टर लाइन है. अगर हमको बेसिक लाइन याद नहीं तो मैं आगे जितना पढ़ाऊंगा उतना पूरा वेस्ट ऑफ टाइम हो जाएगा. बेसिक लाइन क्या है, नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड व्हेन इट इज फॉल्स. बट हमको ये पता होना चाहिए कि क्योंकि कोई भी चीज हम तभी रिजेक्ट करते हैं जब वो फॉल्स होती है. सिंपल क्राइटेरिया याद रखिए, सिंपल. लेकिन फॉल्स मीन्स क्या, ये याद नहीं रहता है. फॉल्स को कैसे अंडरस्टैंड करना है, फॉल्स मतलब व्हेन पी लेस देन 0.05. अब इसका मीनिंग क्या है, डीप में जाएंगे आप तो क्या समझ आ रहा है कि पी लेस देन 0.05 मतलब क्या है. रेयर इवेंट की जो इवेंट था, ऑकरेंस ऑफ इवेंट की प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑकरेंस और कम हो रही है, क्योंकि स्टार्ट में हम नल हाइपोथेसिस की बात कर रहे हैं, मतलब निगेटिव की बात कर रहे हैं. तो निगेटिव इवेंट है जो हम बुरा से बुरा जो सोच के चलते थे कि हम फेल होने की हमारी कितनी प्रोबेबिलिटी है, उसके बारे में बात कर रहा हूं. आपने अजूम किया था 5%, पर आपने इतनी स्टडी की कि आपको 8 दिन बाद पूछा था, आप बोले नहीं 4%, 3%, 2%. तो पी जैसे आपका लेस देन 0.05 हुआ, मतलब 5% लेस देन हुआ आपकी बताने की स्टाइल में, तो मम्मी पापा ने कहा कि अब तो ये पास हो जाएगा. मतलब उन्होंने क्या किया कि जो उनका जो हाइपोथेसिस था, नल हाइपोथेसिस क्या था, नल हाइपोथेसिस कि जो भी सन है इट इज मतलब राम और श्याम डू नॉट फेल इन एग्जाम, ओके, or will not fail in exam. तो ये जो उन्होंने बनाया था एक hypothesis, वो reject कब होगा, जब आपकी fail होने की capacity less than 0.05 आएंगे. ठीक है, तो आप मैं और दूसरा example लेके समझाने वाला हूँ जो आपका medical field का है, पहले इस level पे समझ लेते. तो null hypothesis rejected when it is false, इतना statement याद हुआ तो मैं आगे चलता हूँ, फिर मैं आगे समझा तो पूरा table भी समझा तो और सबको समझा. योगेश कुमार, डॉक्टर योगेश कुमार. हाँ सर, इतना ठीक है ना, यहाँ तक ठीक है. हाँ सर, हाँ सर, यस सर. ओके, नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड व्हेन इट इज फॉल्स. फॉल्स का मीनिंग ये भी समझ गया. चलो अब अपोजिट समझते हैं, ये तो नो एरर एरिया था. अब नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड व्हेन इट इज ट्रू, अब ये मैं आपको यहां पे समझाता हूं. ये देखिए, नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड व्हेन इट इज ट्रू, तो जब तक आपके रिजल्ट लाए विद इन दिस एरिया, विद इन ये जो एरिया है सीआई एरिया, योर रिजल्ट लाए विद इन दिस एरिया, वी कैन से दैट, व्हाट वी कैन से दैट, कि नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड बिकॉज योर रिजल्ट कम्स अंडर ओनली दिस एरिया, ओनली कम्स अंडर द कॉन्फिडेंस इंटरवल एरिया एरिया. ओके, मींस नल हाइपोथेसिस ट्रू. नल हाइपोथेसिस क्या था, कि आपके जो रिजल्ट है वो बियॉन्ड 95% नहीं है और आपको वही दिखा, तो ये भी नो एरर जोन हो गए दोनों. फिर व्हाट इज मीन बाय टाइप वन एरर,
तो ये समझिए क्या है टाइप ऑन एरर। अब मैं एग्जांपल चेंज करता हूँ धीरे से और फिर आपको समझाओ टाइप ऑन और टाइप टू एरर समझाता हूँ। हम देखते हैं एग्जांपल चेंज करते हैं और क्योंकि हमको इस एग्जांपल का ज्यादा काम है ना। ठीक है इसको मैं रब कर सकता हूँ क्या? कर सकता हूँ शायद। ओके ओके यहाँ पे कुछ है रबर वगैरह नहीं छोड़ दो। हाँ स्टेम नो माउस टेस्ट। हाँ टाइप वन टाइप टू का मैं बताता हूँ। जैसे इमेजिन करिए कि आपका एफ अगेन नॉर्मल कर्व है ओके। तो ये जो रीजन था इधर का ये था रिजेक्शन एरिया ओके कंप्लीट। तो अगेन आप रिजेक्शन एरिया को याद करिए रिजेक्शन कहाँ था और एक्सेप्टेंस कहाँ था। थोड़ा टेढ़ा हो गया क्या? ठीक है इसको कट ही कर देता हूँ ताकि हमको अच्छा सा प्लेस मिल जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल वी नोट दैट आवर अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस ड्रग ए इज बेटर देन ड्रग बी। हमने यहाँ पे दावा किया है कि ड्रग इज बेटर देन ड्रग बी। ये हमें प्रूव करना है पर हमारा नल हाइपोथेसिस क्या बना? दो तीन टाइप से बन सकता है। हम जस्ट एक टाइप से बनाएंगे अभी ड्रग ए इज नॉट बेटर देन ड्रग बी करेक्ट इज नॉट ना ये बना। अभी आपने मुझे एक नॉर्मल सेंटेंस बताया था वो पहले हम नोट करते हैं। नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड कब व्हेन बताइए कोई तो भी नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड व्हेन इट इज ट्रू। हाँ अल्फा एरर व्हेन इट इज ट्रू। ट्रू का मैं ब्रैकेट में लिख लेता हूं p value less than 0.05। नहीं rejected true कैसे आएगा ना? rejected true नहीं ना reject किया तो false ही होगा ना तभी तो common sentence बनेगा ना बेटा। null hypothesis rejected when it is false that is no error। ये होगा आपका no error okay। then type 1 error कब comment होता है ये देखिए आप। type 1 error means null hypothesis rejected okay but मतलब when your hypothesis is true very good hypothesis is true true मतलब again p greater than 0.05। तो ये होगा आपका type 1 error। this is also called as alpha error। अब ये error को समझने के लिए मैं एक example बताता हूँ। आपने नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट कर दिया कब कौन से कंडीशन में जबकि प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन 5% थी तो ये रॉन्ग हो गया बेसिकली। अगर आप इसको ड्रग के हिसाब से समझते हो तो पी वैल्यू ग्रेटर देन 0.05% थी या अल्फा की वैल्यू अभी भी ग्रेटर थी 5% से राइट मतलब आपके ड्रग का रिजल्ट नहीं था क्योंकि पी ग्रेटर देन था ना तो आपके ड्रग का रिजल्ट था क्या यहां पर? नहीं। लेकिन आपने ड्रग का रिजल्ट न होते हुए भी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दिया। जैसे रिजेक्ट कर दिया तो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस अपने आप एक्सेप्ट हो गया। एंड व्हाट इज आवर अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस? ड्रग इज बेटर देन ड्रग बी। इन शॉर्ट जिस ड्रग का बिल्कुल रिजल्ट नहीं था ऐसा ड्रग मार्केट में आने वाला है या आ गया है। देयरफॉर टाइप वन
error is more dangerous than type 2 error. अभी मैं type 2 error समझाता हूँ. Type 2 error. Okay. Type 2 error. Null hypothesis. Accepted. अभी rejected की दो condition हो गई हमारी. Okay. Rejected की दो condition हो गई. अभी accepted की पहली condition. Null hypothesis. Accepted when it is false. False means again p less than 0.05. Okay. तो यहां पे आपने क्या किया? Type 2 error को commitment कर दिया direct. Type 2 error is also called as beta error. मतलब null hypothesis जब reject करना था, reject कब करते हैं हम? P less होगा. मतलब कि आपके ड्रग का रिजल्ट था, उस कंडीशन में आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया. तो क्या हुआ कि जिस ड्रग का रिजल्ट था वहां पर आपने ड्रग का रिजल्ट नहीं, ऐसा रिजल्ट आया. ठीक है, क्योंकि आपका जो नल हाइपोथेसिस था ड्रग इज नॉट बेटर देन ड्रग, जो आपने ऑलरेडी एक्सेप्ट कर लिया. फिर भी टाइप 1 जो था एरर मोर डेंजरस था, क्योंकि जिस ड्रग का रिजल्ट नहीं था वो मार्केट में आया था, और यहां पर जिस ड्रग का रिजल्ट था उसको आपने मार्केट में नहीं आने दिया. इतना ही डिफरेंस है दोनों में. और चौथी जो कंडीशन है, जो मैंने आपको इसके पहले वाले स्लाइड में दोबारा समझाई थी, कॉन्फिडेंस इंटरवल का जो हमारा इंटरवल है उसके अंदर ये लाई होती है. फिर भी यहाँ पे भी मैं बता देता हूँ, इसका कोई जरूरत नहीं आपको फोर्थ कंडीशन की, पर आप इतना अच्छे से बता ही रहे हैं तो और मैं तो आपको सुना देता हूँ थोड़ा सा. फोर्थ कंडीशन है नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड, क्योंकि रिजेक्टेड की दो होगी ना, एक्सेप्टेड व्हेन नल हाइपोथेसिस इज ट्रू मींस पी ग्रेटर देन 0.05. तो आपने एक्सेप्ट किया नल हाइपोथेसिस, यस, कंडीशन भी राइट थी, क्योंकि पी ग्रेटर देन था तो आपको एक्सेप्ट ही करना था. ड्रग इज नॉट बेटर देन ड्रग बी, ये भी करेक्ट है. मतलब आपको रिजल्ट नहीं मिला, आपने जस्ट जो स्टार्ट किया था वर्क, आपको लगा था कि ड्रग ये बेटर होगा, पर आपके जितने भी रिजल्ट आए वो विद इन कॉन्फिडेंस लेवल के एरिया में आए, विद इन 95% के एरिया में आए. ओके, इसीलिए ये भी नो एरर का सेंटेंस था और ये भी नो एरर का सेंटेंस था. लेकिन ये जो एरर था ये टाइप 1 का है, और ये जो थर्ड सेंटेंस है टाइप 2 का हो गया. ओके, इस ढंग से हमको टाइप 1 और टाइप 2 एरर समझना पड़ता है. ये पूरा एरिया ऑफ रिजेक्शन होता है जहां पे हम पी less than 0.05 की बात करते हैं, और ये जो एरिया है कॉन्फिडेंस इंटरवल का है जहाँ पे 95 कॉन्फिडेंस इंटरवल बाय डिफॉल्ट लेते हैं. आप 99 ले सकते हैं, 90 ले सकते हैं, पर पढ़ाने के लिए हम सभी बुक में या कोई भी इसी लेवल पे पढ़ाते हैं 95% पे. ओके, ये टाइप ऑन एरर जो मैंने पढ़ाया यहाँ पर दिया है. ठीक है, सिग्निफिकेंस लेवल द मैक्सिमम टॉलरेबल प्रोबेबिलिटी ऑफ टाइप ऑन एरर. ठीक है, सिग्निफिकेंस लेवल किसे कहते हैं? ये वाला एरिया, कंफ्यूज नहीं होना, ये सिग्निफिकेंस लेवल है. और ये एरिया के नाम क्या क्या दिए थे हमने? थोड़ा डिफरेंस है पर आपके लिए कोई ये नहीं, उसमें सेम समझा तो भी चलेगा. लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस इंटरवल और कॉन्फिडेंस लिमिट, थोड़ा सा डिफरेंस है. हर एक टर्म अलग है मुझे पता है, लेकिन आप इसको ये समझिए, कॉन्फिडेंस लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस वी विल फिक्स बिफोर स्टार्टिंग द स्टडी like that 95%. okay, ये हो गया टाइप ऑन एरर. अभी समझाना नहीं है, टाइप ऑन एरर का एक ही सेंटेंस है, ये कोशिश करते हम समझाने की, नहीं समझा तो भी टेंशन नहीं है. ओके, वन माइनस अल्फा, वन माइनस अल्फा याद आ रहा आपको? याद तो आना चाहिए यार, ये जो एरिया था ये था वन माइनस अल्फा बीच वाला. ओके, 95% वाला सीआई वाला. तो वन माइनस अल्फा इज अ कॉन्फिडेंस इंटरवल, means that is level of confidence is equal to probability of accepting null hypothesis when it is true. जो आपने मुझे अभी भी बताया इसके पहले स्लाइड में, yes sir, null hypothesis accept किया था हमने जब वो true था. इसको अलग मीनिंग से समझाना है तो probability of not finding an effect when actually there is no effect. हमने कोई कोशिश नहीं की वहां पे इफेक्ट फाइंड करने की, क्योंकि उस एरिया में हमको पता है इफेक्ट है ही नहीं, ये हमने अज्यूम किया था ना, करेक्ट. वैसे ही अच्छा ये रहेगा,
अल्फा एरर 5-10% होता है, एक्सेप्टेबल रेंज है. टाइप टू एरर एक्सेप्टेबल रेंज 10-20%. और फिर से एक सेंटेंस है, इसको और समझाने की कोशिश करता हूँ इन टर्म ऑफ टाइम. टाइप टू, वन माइनस बीटा, क्योंकि बीटा क्या था, बीटा क्या है, टाइप टू एरर. वन माइनस बीटा क्या हो गया, वन माइनस बीटा हो गया पावर ऑफ स्टडी. बेटा पावर ऑफ स्टडी, पर पावर ऑफ स्टडी क्या है, कि आप कितनी कॉन्फिडेंटली बता सकते हैं कि जो आपके रिजल्ट है वही रिजल्ट इसके बाद किसी ने भी सेम रिसर्च किया तो आएंगे, इसको आप पावर ऑफ स्टडी. सिंपल, फिर भी ट्राई करते हैं ऑफिशियल समझने की. प्रोबेबिलिटी ऑफ रिजेक्टिंग नल हाइपोथेसिस व्हेन इट इज फॉल्स, जो हमारा खास सेंटेंस है, रिजेक्टिंग फॉल्स, राइट. नल हाइपोथेसिस कब रिजेक्ट करते, इतनी पावर ऑफ स्टडी होती है, इतनी पावर होती है स्टडी में, कितनी, 80%. 80% पावर से हम कह सकते हैं कि हमने जो नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट किया वो कर दिया, बस फिनिश. इतनी पावर होनी चाहिए, पर वो कब, जब आपका नल हाइपोथेसिस फॉल्स होगा तब आप 80% पावर से उसको रिजेक्ट कर देंगे, और 80% पावर से ही आप अल्टरनेट हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करने वाले होते हो. तो ये क्या दिखाता है, रिजेक्टिंग फॉल्स, ये क्या दिखा रहा है आपको, याद है, प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग एन इफेक्ट, फाइंडिंग एन इफेक्ट व्हेन एक्चुअली देयर इज एन इफेक्ट, जब जहां पर इफेक्ट होंगे, ड्रग बी में आपका, ड्रग ए में अगर आपके इफेक्ट है तो हम जस्ट कोशिश कर रहे हैं ड्रग ए के रिजल्ट फाइंड करने के. ओके, जेड अल्फा मिस जेड वैल्यू एट बीटा एरर, इसका कोई ज्यादा जरूरत नहीं मुझे अभी. पावर ऑफ टेस्ट, मैंने कहा आपको अभी, वन माइनस बीटा इज इक्वल टू वन माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ टाइप टू एरर, इज कॉल्ड पावर ऑफ टेस्ट. पावर ऑफ स्टैटिस्टिकल टेस्ट वी कॉल्ड एज सेंसिटिविटी. अब सेंसिटिविटी अलग कॉन्सेप्ट है, अब इसको नहीं छेड़ते, नहीं तो हम फिर से कहीं अलग चले जाएंगे. ओके, सेंसिटिविटी में आप इतना समझिए कि आप जिस पावर से बता रहे कि ये रिजल्ट ऐसा ही है, इज कॉल्ड सेंसिटिविटी. मतलब आपने लैब में टेस्ट की, ओके, टेस्ट पॉजिटिव आई, तो आप कितने कॉन्फिडेंट हो ये बताने के लिए कि भाई डिसीज भी पॉजिटिव है, मतलब पॉजिटिव इज प्रेजेंट है, ये बताने के लिए आप कितने परसेंट कॉन्फिडेंस हो. आप बोलेंगे सर ये क्या बात है, टेस्ट पॉजिटिव अगर है टाइफाइड की तो उसको डिसीज होने चाहिए टाइफाइड, पर नहीं, ऐसा कहा है. आपको पता होंगे जो भी एक्सपीरियंस लोग होते और उस फील्ड के जो माहिर होते हैं वो ऐसा कभी नहीं मानते, उनका एक्सपीरियंस को ज्यादा इंपॉर्टेंट देते रैदर देन टेस्ट. वो बोलते नहीं टेस्ट नेगेटिव है तो भी मुझे पता है कि आपका डिसीज पॉजिटिव है, या कभी कभी बोलते नहीं टेस्ट पॉजिटिव आने दो उससे कुछ नहीं होता है आपको डिसीज नहीं है. तो ये है सेंसिटिविटी, टेस्ट पॉजिटिव डिसीज पॉजिटिव. ओके, पावर ऑफ द स्टैटिस्टिकल टेस्ट कैन बी इंक्रीज बाय, कैसे पावर बढ़ा सकते हैं हम. नंबर वन, पावर कैसे बढ़ाएंगे, क्वेश्चन है ना कि कैसे पावर बढ़ाएंगे हम हमारे स्टडी की. नंबर वन, इंक्रीज द सैंपल साइज. नंबर टू, रिड्यूस द टाइप टू एरर. टाइप टू एरर क्यों रिड्यूस करना है, देखिए आप फार्मूला देखिए, वन माइनस बीटा इज इक्वल टू पावर, है ना. जैसे आपका बीटा अगर आपने 7% लिया तो आपकी पावर हो गई 93%, और इनकेस अगर आपने टाइप टू एरर रिड्यूस किया, है ना, 100% रिड्यूस नहीं कर सकते पर कुछ हद तक रिड्यूस किया, फॉर एग्जाम्पल आपने 3% तक किया तो 1-3, 100-3 वो लाइक दैट, तो ये होगा आपका 97%, करेक्ट. सिंपल, पावर ऑफ स्टैटिस्टिकल टेस्ट इज ऑल्सो यूज फॉर कैलकुलेशन ऑफ सैंपल साइज. ये भी आपको समझेगा नहीं कुछ भी, लेकिन जो लोग सीनियर होते हैं ना, थोड़ा सा पीजी लेवल में आते हैं तो उनको ये आइडिया आ जाती है पूरी, कि पावर ऑफ स्टैटिस्टिकल टेस्ट इज ऑल्सो यूज फॉर कैलकुलेशन ऑफ सैंपल साइज. सैंपल साइज के लिए पावर की भी हम सैंपल साइज कैलकुलेट कर सकते हैं, और एक्सेप्टेबल पावर ऑफ जो होती है पावर वो होती है 80%. ये भी याद रख लीजिएगा, अगर याद रहता है तो, नहीं तो छोड़ दो. नेक्स्ट, टाइप ऑन एरर कुछ भी नहीं, 5% कहाँ गए, आगे गए, ओके, 5% अल्फा एरर, 1% एंड 0.1%. 5% पे कॉन्फिडेंस इंटरवल 95%. Z value मतलब क्या होता है, टेबल होता है Z टेबल, वहां पर 95% के ऊपर Z की अल्फा की वैल्यू कितनी है, 1.96, 99 पे लिए, और ये सब कहीं भी मिल जाएंगे आप. वैसे टाइप टू एरर के लिए कितनी होती है वैल्यू, ये भी मैंने नीचे दिया आपके लिए,
पहले तो ये बताइए कि अल्फा एरर कितना एक्सेप्टेबल है, तो 5-10%, और बीटा एरर कितना एक्सेप्टेबल है, तो 10-20%। है ना, बहुत लोग अल्फा को 20 तक बढ़ाते हैं पर जरूरत नहीं उतनी, फिर वो पावर नहीं रहती स्टडी में। ओके, तो इसकी वैल्यू है जेड बीटा, इसका कुछ काम नहीं है, ये जस्ट उसको हम क्या कहते हैं, फिक्स्ड वैल्यू है, तो स्टैटिक है सभी। ये स्लाइड समझिएगा, अभी तक जो पढ़ाया वो मुझे समझ में आ जाएगा इस स्लाइड से, आपको समझाया नहीं समझ, एक ही स्लाइड से सब समझ में आ जाएगा, देखते हैं। लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस मीन्स क्या, टाइप वन एरर, याद करो डायग्राम, ये डायग्राम याद करते रहो और बताते रहो, यहाँ पे था अपना लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, याद है टाइप वन एरर, अल्फा कहाँ था इसको हमने 5%, रिजेक्ट नल हाइपोथेसिस व्हेन इट इज ट्रू, ये होगी उसकी मास्टर लाइन। लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस 1-अल्फा, ये वाला एरिया, एक्सेप्ट नल हाइपोथेसिस व्हेन इट इज ट्रू अंडर 95% कॉन्फिडेंस लेवल। नंबर 3 लेवल ऑफ टाइप 2 एरर बीटा, एक्सेप्ट नल हाइपोथेसिस व्हेन इट इज फॉल्स 10%, वी कैन इंक्रीज अप टू 20%, एंड लास्ट इज पावर ऑफ स्टडी दैट इज 1-बीटा, दैट इज रिजेक्ट नल हाइपोथेसिस व्हेन इट इज फॉल्स 90% लिखा है मैंने, एक्सेप्टेबल अप टू 80 से स्टार्ट होता है एक्सेप्टेबल रेंज। ओके, तो ये इसके अलग अलग वर्डिंग्स और इसका मीनिंग अब तक जो पढ़ा है। अब है पैरामेट्रिक नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट, और आधा घंटा लगेगा मुझे फिनिश करने के लिए, लेकिन आधे घंटे ज्यादा नहीं लूंगा, थोड़ा फास्ट चलते क्योंकि दो दो तीन तीन टॉपिक मर्ज करे, बड़े बड़े टॉपिक्स है, बेसिकली एक एक टॉपिक के लिए हमको दो दो आवर्स लगते हैं मिनिमम, बट इट्स ओके, टाइम कम है सबके पास, हम कवर करने की कोशिश करते हैं। पैरामेट्रिक और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट, पैरामेट्रिक मीन्स यूज ऑफ पैरामीटर, मीन यहाँ पे निकालते हैं ये टेस्ट के नाम है कुछ, टी टेस्ट, जेड टेस्ट, नॉन पैरामेट्रिक, मीडियन मोड निकालते हैं, कोर है ना, क्वार्टाइल, ये सभी आएगा आगे, मैं पढ़ाता हूँ। पहला क्वेश्चन है हाउ टू चूज एन एप्रोप्रिएट स्टैटिस्टिकल टेस्ट, एक तो पैरामेट्रिक लगेंगी या फिर नॉन पैरामेट्रिक लगेंगी, आपको याद करना है, अभी कभी मैं आपको थ्योरी नहीं पढ़ाऊंगा, डायरेक्ट प्रैक्टिकल हैंड दे रहा हूं सीधा। तो पहला क्वेश्चन है मेरा, क्या पैरामेट्रिक कब यूज करेंगे, तो आप लोग मुझे आंसर क्या देंगे, व्हेन आवर डाटा फॉलो द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, तो हम पैरामेट्रिक यूज करेंगे, ये आपका आंसर हो गया। और एक है स्टैटिस्टिकल स्टेट टेस्ट शुड बी डिसाइडेड एट द स्टार्ट ऑफ स्टडी, करेक्ट, पहले हम डिसाइड कर लेते कैसे करेंगे, देखिए आपका डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं, या नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करता है कि नहीं, हमको सबसे पहले देखना होता है। ओके, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कुछ रूल्स है, एस डी लेस देन हाफ ऑफ द मीन, अगर एस डी लेस देन हाफ ऑफ द मीन है तो ये थंब रूल है, या फिर शापिरो-विल्कोकसन टेस्ट लगा सकते हैं, कोल्मोग्रो टेस्ट यूज कर सकते हैं, ओके, हिस्टोग्राम ड्रॉ करते हैं हम ऐसा, आपको आपको तो पता है ना हिस्टोग्राम ड्रॉ करते हैं ऐसा, ओके लाइक दैट, और फिर इसके सेंटर के पॉइंट्स को अटैच करके हम बताते हैं कि और डाटा फॉलो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और नॉट, व्हेन वी इंक्रीज द सैंपल साइज देन दिस फ्रीक्वेंसी कर्व, फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन इज कन्वर्टेड इन टू फ्रीक्वेंसी कर्व, ओके लाइक दैट, वो अलग अलग टेक्निक्स है हाउ टू अंडरस्टैंड आवर डाटा इज फॉलो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और नॉट। ओके, यहाँ पे 4 पॉइंट्स आपको याद रखना है, नंबर 1 टाइप्स ऑफ डाटा आपका कौन सा है, नंबर 2 इट इज फॉलो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और नॉट, नंबर 3 ग्रुप कितने हैं 2 और मोर देन 2, और नंबर 4 मैच डाटा या अनमैच्ड पेयर, अनमैच्ड डाटा है, यहाँ पे हम पेयर्ड वर्ड यूज करेंगे और यहाँ पे अनमैच्ड वर्ड यूज करेंगे, क्योंकि जब दो चीज होती है तो हम पेयर्ड वर्ड बोलते हैं, और मोर देन 2 होती है तो मैच अनमैच्ड वर्ड यूज करते हैं। ये जो चार्ट जो आपको याद करना है अभी के अभी, मैं समझाता हूं और याद हो जाएगा सभी को। देखिए जैसे मैंने कहा था कि दो ग्रुप, ओके, लेकिन पेयर, टू ग्रुप्स लेकिन अनपेयर्ड,
we see three or more matched, three or more unmatched. चार ग्रुप है. जब दो ग्रुप होते हैं, मतलब बिफोर आफ्टर, जब आप एक स्टडी बिफोर आफ्टर देखना चाहते हो तब हम पेयर टीटेस यूज करते हैं. जब दोनों ग्रुप अलग अलग होते हैं, एक ग्रुप में आपने मुस्ता दिया और एक ग्रुप में आपने विडंग दिया. पहले केस में आपने मुस्ता दिया एक ग्रुप को, यहाँ पे बिफोर आफ्टर किया, बिफोर आफ्टर पेयर टीटेस. दूसरे ग्रुप में आपको मुस्ता विडंग दिया, तो मुस्ता के लिए आपने बिफोर आफ्टर किया, नो डाउट. विडंग के लिए आपने बिफोर आफ्टर किया, नो डाउट. लेकिन जब आपको ये पता करना है कि कैन रिजल्ट ऑफ मुस्ता इज ग्रेटर देन विडंग, है ना, तो हम क्या करते हैं, ये मुस्ता और विडंग को दोनों को एक साथ अनपेयर टीटेस लगाते हैं. क्लियर? वैसे अगर आपके तीन ग्रुप है या मोर देन थ्री है, तो फॉर एग्जाम्पल पहला ग्रुप था आपका मुस्ता का, मुस्ता में फॉलो अप है, फॉलो अप मीन्स 1, 2, 3, आज 0 डे, फिर 2 महीने बाद देखा आपने वेट कम हुआ कि नहीं, फिर 6 महीने बाद देखा, लाइक दैट. तो जब फॉलो अप है तब आपको रिपीटेड मेजर एनोवा यूज करना है विद इन ग्रुप फॉलो, विद इन ग्रुप फॉलो रिपीटेड मेजर एनोवा. वैसे ही मुस्ता के बाद विडंग है, यहाँ पे भी रिपीटेड मेजर एनोवा, उसके बाद एक लेते मुस्ता विडंगा और एक लेते त्रिफला. इस यहाँ पर भी आपके तीन फॉलो है, यहाँ पर भी रिपीटेड मेजर एनोवा. लेकिन इससे आपको क्या पता चलेगा, सिर्फ विद इन ग्रुप कंपैरिजन पता चलेगा, इसके अलावा कुछ भी पता नहीं चलेगा कि भाई मुस्ता का या इंडिविजुअल ड्रग का फर्स्ट इसमें रिजल्ट क्या है और लास्ट फॉलोअप में रिजल्ट क्या है. करेक्ट? लेकिन हमको इसमें इंटरेस्ट नहीं है, मैं बता नहीं रहा, इसमें इंटरेस्ट नहीं, मतलब हमको देखना है कि क्या फर्क गिरा. लेकिन हमारा और एक टारगेट है ना कि आउट ऑफ दिस थ्री ड्रग which one is more effective, ये देखना है मुझे. मतलब इन शॉर्ट क्या करना है, ये जो तीन ग्रुप है, ये तीन ग्रुप को मुझे कंपेयर करना है, मुस्ता विडंग और त्रिफला को. तो ये तीन ग्रुप जब कंपेयर करना है तो मैं वन वे एनोवा यूज करूंगा, और जब मुझे तीनों ग्रुप को विद इन ग्रुप कंपेरिजन करना है तो मैं रिपीटेड मेजर्स एनोवा यूज करूंगा. ओके? अब ये जो नॉन पैरामेट्रिक है इसको याद मत करिएगा, ये अपने आप याद हो जाता है, ये सिर्फ इसके सिमिलरी टेस्ट होती है, जस्ट डिफरेंस होता है पैरामेट्रिक या नॉन पैरामेट्रिक. पैरामेट्रिक मोर एक्यूरेट होती है एज कम्पेयर टू नॉन पैरामेट्रिक. मुझे बताओ कि पैरामेट्रिक टेस्ट आपने कहाँ यूज करेंगे. पहले जैसे मैं यहां लिखता हूं, ये है पैरामेट्रिक और ये नॉन पैरामेट्रिक. तो एक आपका आंसर है कि क्वांटिटेटिव. ओके? क्वांटिटेटिव डाटा है तो पैरामेट्रिक, और क्वालिटेटिव है तो डिस्ट्रीब्यूशन. हाँ, हेलो, बोलिए. नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डाटा. हाँ, उसके ऊपर आते हैं. ये हो गया पहली लाइन, ये होगी सबको, जो सबको पता है आपको कि सर क्वांटिटेटिव तो हम पैरामीटर लगाएंगे और नॉन पैरामीट्रिक हम वही भी यूज करेंगे जहां पे डाटा क्वालिटेटिव हो. अब यहाँ पर एक रूल फिक्स है, ये वाला, कि अगर आपका डाटा क्वालिटेटिव है तो आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है अदर देन नॉन पैरामीट्रिक. ये थंब रूल पक्का. लेकिन अगर आपका डाटा क्वांटिटेटिव है तो जरूरी नहीं है कि पैरामेट्रिक ही लगेंगी. इट डिपेंड्स अपॉन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ योर डाटा. इफ योर डाटा इज क्वांटिटेटिव एंड फॉलो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन एंड सेकंड नॉट फॉलो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, नॉट नॉर्मल. ओके? व्हेन योर डाटा फॉलो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन यू कैन यूज पैरामेट्रिक टेस्ट. ओके? बट व्हेन योर डाटा not follow normal distribution, you have to use again non-parametric test. Clear? Okay. आपको नहीं समझा, पूछे बिंदास, कुछ भी
क्वेश्चन रहने दो, ठीक। नमस्ते सर, हो गया। अब इसको याद कैसे करना है देखो। हाँ बोलिए, हाँ पूछे। नॉन नॉट नॉर्मल देन नॉन पैरामेट्रिक, बट यहाँ पे आपने जो दिखाया है उसमें लिखा है कि हम उसको ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हैं नॉर्मैलिटी में, वो कैसे? नॉर्मल नॉर्मली हम ट्रांसफर कैसे करते हैं देखिए, बताता हूँ मैं नॉर्मली हम ट्रांसफर कैसे करते हैं, देखिएगा। जैसे ये है आपका वेट, है ना, ये टोटल 500 पीपल का वेट है, तो ये मैंने ऐसे लिया, कैसे लिया देखिए, मैं इधर जानदू से दूर लिखता हूँ 70.169.5 लाइक दैट लिया, है ना। लेकिन मुझे जब इसको कन्वर्ट करना है, मुझे लगा यार मैंने इतना डिटेल वेट नहीं लेना चाहिए था, तो मैं इसको ये कर रहा हूँ, देखिए आप कैसे शॉर्ट कर रहा हूँ, ये मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया, ये हो गया था आपका कंटिन्यूअस डाटा। कंटिन्यूअस से मैंने इसको लाके खड़ा कर दिया अभी कंटिन्यूअस को डिस्क्रीट में, क्योंकि होल नंबर में लाया ना, ये 70 हो गया, ये 71 हो गया, है ना। यहाँ पर सेकंड मुझे लगा कि नहीं, मुझे तो काम ही नहीं इतना डिटेल डाटा है, मुझे तो सिर्फ इतना देखना है अंडरवेट है, नॉर्मल है, ओवरवेट है, तो मैंने ये जो मेरा क्वांटिटेटिव डाटा था अच्छा खासा, इसको मैंने क्वालिटेटिव में चेंज करने जा रहा हूं। पहले तो मैं कंटिन्यूअस का डिस्क्रीट में कर दिया, तो ठीक है कुछ बदला नहीं था, क्वांटिटेटिव का क्वांटिटेटिव में चेंज किया था, लेकिन अभी मैं क्या कर रहा, क्वांटिटेटिव को क्वालिटेटिव में चेंज कर रहा डायरेक्ट। देखिए अंडरवेट नॉर्मल, दिस इज ओवरवेट, दिस इज ओवरवेट, ओके। तो ये कौन सा डाटा हो गया आपका, रैंक डाटा हो गया, ऑर्डिनल डाटा तैयार हो गया, ऑर्डिनल डाटा हो गया, एक तो अंडरवेट या नॉर्मल या ओवरवेट, ओके। नेक्स्ट आपको लगा कि सर नॉर्मल का क्या करना है, हमको तो दो ही चीज दिखना है, जस्ट अंडरवेट है या ओवरवेट है, तो आपने क्या कि इस डाटा को और सिर्फ दो ही इसमें रखा, अंडरवेट और ओवरवेट। तो आपका इतना जो क्वालिटी डाटा था, क्वालिटी मतलब क्वालिटी इन द सेंस ऑफ डाटा कलेक्शन, तो आपका इतना अच्छा डाटा था, जो आपका क्वांटिटेटिव डाटा आपने कलेक्ट किया था वो हो गया क्वालिटेटिव, ओके। लेकिन जब आपका नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो नॉन नॉर्मल को हम ट्रांसफर नहीं कर सकते नॉर्मेलिटी पे, वो तभी कर सकते हैं, आपको लग रहा है इस डायग्राम से कि हम कर, वो तभी कर सकते हैं अगर आपके पास डाटा अवेलेबल है ग्राउंड लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे अगर आपके पास डाटा अवेलेबल है तो आप फिर से उसको रिजनरेट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आपने डाटा जब लिया तभी आपने अंडरवेट और ओवरवेट लिया, तो आप उसको ट्रांसफर नहीं कर सकते। क्लियर, क्लियर बच्चा? यस सर। सर आर देयर एनी कंडीशंस इन आवर थीसिस, लाइक वी आर डूइंग क्लिनिकल वर्क एंड वी आर नॉट गेटिंग, सर हम अपने थीसिस वर्क में किन-किन कंडीशंस में कर सकते हैं, जैसे भी आपने बताया कि हम उसको कंटीन्यूअस से डिस्क्रीट में ला सकते हैं। हाँ, नहीं लाना चाहिए। देखिए अब जब आप स्टैटिस्टिशियन के पास जाते हो, तो स्टैटिस्टिशियन क्या करते हैं मोस्टली, कि आयुर्वेद का डाटा ऐसा समझ के क्वालिटेटिव होगा, एक तो ऐसा समझते हैं तो डायरेक्ट नॉन पैरामीटर लगा लेते हैं, या फिर उनको लगता है कि होगा ना कंटिन्यूस डाटा, कंटिन्यूस होने के बाद भी वो क्या करते कि नॉन पैरामीटर लगा लेते हैं बहुत बार, तो इससे क्या होगा जो एग्जैक्ट रिजल्ट नहीं होता है, लेकिन जो मोर एक्यूरेसी होती है, एक्यूरेसी कम होता है। पूछे, हेलो, ठीक है सर, आई गॉट इट, थैंक यू सर, ओके ओके। अब देखिए पेयर टी टेस्ट है, तो पेयर टी टेस्ट का दूसरा वर्जन कौन था नॉन पैरामेट्रिक का, जैसे इमेजिन करें कि दो लोग दौड़ रहे पेयर में, तो जो फर्स्ट आते उसमें हम साइन लेते हैं, तो साइन रैंक, विल्कोक्सन साइन रैंक, ओके। अनपेयर टी टेस्ट, अनपेयर मीन्स अनपेयर अकेला है, कौन है अकेला, अनपेयर, ऐसे जैसे याद करने के लिए मैन विटनी व्हाइट मैन, जो भी अमेरिकी के लोग होते हो उनका डिवोर्स होता है, ऐसा कुछ याद करके, ऐसा होता नहीं पर याद करना है, तो मैन व्हाइटनी टेस्ट, रिपीटेड मेजर है, इनोवा गाड़ी है, इसने रिपीटेडली ठोका तो आदमी का बन गया फ्राइड मैन, ओके। जैसे ही उसने ठोका फ्राइड मैन बन गया, तो गाड़ी वनवे से भाग गई, वनवे आना, वनवे में डाली, वनवे से डालने से वो कहाँ गिर गई, कुस्कल वैली में, एक वैली में गिर गई, उसका पूरा कुस्कल हो गया, मतलब पूरी खराब हो गई गाड़ी, कुस्कल, ओके। देन कोरिलेशन बिटवीन द टू वेरिएबल्स, एक तो पियर्सन और सेकंड वन इज स्पीयरमैन, अगर आपको कोरिलेशन करना है तो हम ये यूज कर सकते हैं, ठीक है। पियर्सन कब और स्पीयरमैन कब, ये याद रखना, सिर्फ डाटा पूरा कंटिन्यूस है तो पियर्सन, और अगर कंटिन्यूस नहीं है, नॉर्मली फॉलो नहीं करता है, तो स्पीयरमैन। नॉर्मली हम इसको हम कोरिलेशन ही बोलते हैं, इसको भी कोरिलेशन बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे
हम एसोसिएशन टर्म भी यूज करते हैं. ओके, ओनली टू पॉसिबल आउटकम आर यस और नो. तो इन दिस केस वी विल गो फॉर काई स्क्वायर टेस्ट. अभी टाइम नहीं, मैं जैसे आपको डायरेक्ट इनसे एक एग्जांपल देता हूँ. पेयर टी टेस्ट, बिफोर आफ्टर पेयर टी टेस्ट. ओके, सेम ग्रुप है, देखो आप सेम, दोनों सेम है, दोनों ग्रुप सेम है. व्हेन अप्लाई द पेयर टी टेस्ट, ये ग्रुप देखो, ये ग्रुप है, ये ग्रुप है, राइट. तो दोनों का जो डाटा है ये अलग है. ब्लड शुगर लेवल है, इसका मीन है और इस ग्रुप का मीन है. तो कौन सी यूज करेंगे? अफकोर्स अनपेयर टी टेस्ट, राइट. ये वाला देखो, ये लड़का अलग है और ये लड़का अलग है, तो यहाँ पे अनपेयर टी टेस्ट आ जाएंगे. एनोवा, वन वे एनोवा, टू वे एनोवा, कब यूज करना है? तीन अलग अलग ग्रुप है तो हम वन वे एनोवा यूज करेंगे. ओके, मोर देन टू ग्रुप है तो कितने भी रह सकते हैं. उसमें भी वन वे और टू वे कॉन्सेप्ट है, थोड़ा हार्ड है. कोशिश करता हूँ बताने की वन वे कब और टू वे कब. अगर थ्री ग्रुप है डायरेक्ट, आपने डायरेक्टली तीन ग्रुप लिए, बात पित्त कफ प्रकृति लाइक दैट, है ना, या फिर सीवियर माल न्यूट्रिश चिल्ड्रेन गेटिंग डाइट ड्रग एंड प्लेसिबो, तीन ग्रुप है. पहले आपने तीन ग्रुप किए तो वन वे एनोवा, लेकिन आपने तीन ग्रुप किए और सब ग्रुप किए सीवियर, मॉडरेट और माइल्ड, ये माल नरिश के पहले ग्रुप किए और इसके अंदर फिर डाइट ड्रग और प्लेसिबो सब ग्रुप किए, तो जब सब ग्रुप होते हैं तब टू वे एनोवा होती है. ठीक है, एक्चुअली बहुत टाइम लगता है एक्सप्लेन करने के लिए, पर टाइम कम है ना. ठीक है, रिपीटेड मेजर एनोवा. अगर फॉलो अप स्टडी है तो रिपीट मेजर एनोवा, ये देखिए 0 डे, 6 डे, 12, 18, है ना, फॉलो अप है. तो इसमें दो टाइप से फॉलो अप हम ले सकते हैं. नंबर एक, पहला तो फॉलो अप दो टाइप से ले सकते हैं हम, कहां गया. ओके ठीक है, धीरे धीरे जाते हैं. वन वे एनोवा, थ्री और मोर देन थ्री अनमैच्ड ग्रुप, राइट. फॉर एग्जाम्पल एक ग्रुप को त्रिफला मुस्ता विडंग दिया, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली वन वे एनोवा यूज कर सकते हैं तीन ग्रुप को कंपेयर करने के लिए. ओके, लेकिन जब भी वन वे एनोवा यूज करते हैं तो वहां पे पोस्ट हॉक टेस्ट होती है, उसका यूज करना होता है. मल्टीपल कंपेरिजन होते हैं, है ना, वहां पर या मॉडिफिकेशन चाहिए बिटवीन टू ग्रुप्स, उनको कंपेयर करना है, तो यहाँ पर पोस्ट हॉक टेस्ट कंपलसरी यूज करना है, अदरवाइज वन वे एनोवा का कोई फायदा नहीं होता है. नंबर एक पोस्ट हॉक टेस्ट होती है डोनेट टेस्ट. डोनेट्स कब यूज करना है? बहुत सिंपल है, आप डायग्राम देखिए आपको समझ में आ जाएगा डोनेट्स कब यूज करना है. देखो, जब हम कंट्रोल के साथ बाकी ग्रुप को कंपेयर करते हैं तो डोनेट टेस्ट यूज होती है, पोस्ट हॉक टेस्ट, सिंपल. सेकंड पॉइंट देखिए, जब हम बोन फेरिंग कब यूज करते हैं? बोन फेरिंग जब हम विद इन कंपेरिजन चाहते हैं. फॉर एग्जांपल आप देखिए, आपको समझ आ जाएगा, ये दोनों में या ये दोनों में या ये दोनों में, ये फॉलो अप में कंपेरिजन करना, तो बोन फेरिंग हमको यूज करना पड़ती है. फिर नॉन पैरामेट्रिक की कंडीशन सेम है, एक भी कंडीशन चेंज नहीं होंगी, ये मैंने बता दिया आपको. ठीक है, काई स्क्वायर, जब डाटा आपका कैटेगोरियल डाटा है तब काई स्क्वायर यूज करना है. ठीक है, कॉमनली सॉफ्टवेयर जो यूज होते वो SPSS या SAS, स्ट्राटा, ओके, पिनफो है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर आपके लिए अवेलेबल है. SPSS है, PSPP है, R सॉफ्टवेयर है ना, ये सभी स्टैंडर्ड सॉफ्टवेयर है. SPSS स्ट्राटा होता है, तो इसकी मदद से हम मोस्टली एनालिसिस करते हैं. ओके, ग्राफपैड फ्रीली अवेलेबल है, आप भी कर सकते हो. ओपन ईपी इन्फो फ्रीली अवेलेबल है, ये भी आप कर सकते हो. ठीक है, तो टेक होम मैसेज, स्टैटिस्टिकल टेस्ट नेसेसरी टू ड्रॉ वैलिड कंक्लूजन. डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड यूज पैरामेट्रिक, एंड व्हेन डाटा नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड गो फॉर नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट. Okay. Only statistics can make this conversion small, tangential curve too. No, beta. Because this PPT is using wrongly. I see most of the times this PPT is using wrongly and many times. You can ask me any query on your mail. I answered to you 100%. Okay. Or you can call me. No problem. But if we share this PPT. Excuse me. Hello. Please explain chi-square test in detail. Okay, okay, ma'am, okay. Actually, time ho gaya na, toh bache bore bhi ho sakte, isliye humko, theek hai, main karta hu. Dekhiye, chi-square test,
नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है, राइट। यहाँ पर क्या करते हैं, काई स्क्वेयर टेस्ट तभी यूज करना है जब डाटा कैटेगोरियल है। नंबर एक, काई स्क्वेयर टेस्ट के लिए हम 2x2 टेबल यूज करते हैं, और जब भी आपको कुछ एसोसिएशन देखना है या डिपेंडेंसी देखनी है खास करके, तब काई स्क्वेयर टेस्ट का यूज होता है। इसके कुछ रूल है, छोटे से रूल है, कंपेयरिंग द परसेंटेज प्रपोर्शन और फ्रैक्शन इन टू और मोर डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ द इंडिविजुअल्स। ओके, मैं इसका आपको एग्जांपल देता हूँ। 3/4 ऑफ द स्टूडेंट इन द क्लास आर अंडरवेट, वेयर हैज अनदर क्लास हैज 2/3 एकेडमिक एनिमिक। तो टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस टू बी यूज इन द काई स्क्वेयर टेस्ट। लेकिन यहाँ पर आपको फिशर्स टेस्ट यूज करना है, कब करना है ये मैंने लिखा है। इज अ वेरिएंट ऑफ द काई स्क्वेयर टेस्ट व्हेन सैंपल साइज इज लेस देन 30। तो आफ्टर काई स्क्वेयर हम कौन सी पोस्ट हॉक यूज करेंगे, इसका कौन सा कंटेंट यूज करेंगे, फिशर टेस्ट वाला। ओके, नेक्स्ट वन देखिए, इसको कंटिन्यू कैसे किया है आपने। इज अ नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट, ओके सबको पता है। टेस्ट सिग्निफिकेंस ऑफ द एसोसिएशन बिटवीन टू और मोर क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स, अगेन इज यूज टू कंपेयर प्रोपोर्शंस इन टू और मोर ग्रुप्स, इज ऑल्सो फॉर द नॉन नॉर्मल और नॉन गौसियन डिस्ट्रीब्यूशन, ऑल्सो यूज एज ए टेस्ट ऑफ प्रपोर्शन। ये इंपॉर्टेंट है, टेस्ट ऑफ प्रपोर्शन के लिए हम इसको यूज करते हैं। एक मिनट, आगे गया, टेस्ट ऑफ प्रपोर्शन और टेस्ट ऑफ एसोसिएशन और टेस्ट ऑफ द गुडनेस ऑफ फिट, ये अलग अलग नाम से हम इसको यूज करते हैं। यहाँ पे तीन कंडीशन है, जब तक ये तीन इसेंशियल कंडीशन फुलफिल नहीं करेंगे तब तक आप काई स्क्वेयर टेस्ट यूज नहीं कर सकते। नंबर एक, सैंपल शुड बी रैंडमली सिलेक्टेड, देन योर डाटा शुड बी क्वालिटेटिव, एंड नंबर थर्ड इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, लोएस्ट एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी नॉट लेस देन 5 मिस। ये जो आप 2x2 टेबल करते हो, ओके, तो 2x2 टेबल कोई भी ए बी सी डी में से कोई भी सेल की फ्रीक्वेंसी नॉट लेस देन 5 चाहिए, तभी हम काई स्क्वेयर लगा सकते। ये तीन कंडीशन है उसकी। फिर डिग्री ऑफ फ्रीडम एक कॉन्सेप्ट है जो बहुत अच्छे से यूज होता है काई स्क्वेयर टेस्ट में। सी इज इक्वल टू कॉलम एंड आर इज इक्वल टू रो, कंटिजेंसी टेबल में कितनी रो है और कितना टेबल, इसके ऊपर से हम डीएफ डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालते हैं। सी माइनस वन आर माइनस वन, टोटल जो कॉलम है कॉलम माइनस वन और रो माइनस वन, लाइक दैट। इन स्टूडेंट टेस्ट पेयर टी टेस्ट होती है तो वहां पे हम डिग्री ऑफ फ्रीडम ऐसे निकालते हैं, जस्ट एन, एक मिनट मुझे कट करना, जस्ट एन माइनस वन करते हैं। लेकिन अगर हम अनपेयर टी टेस्ट यूज करते हैं तो डिग्री ऑफ फ्रीडम ऐसे निकालते हैं, n plus n1 plus n2 minus 1, ठीक है। जैसे किस में डिग्री ऑफ फ्रीडम कैसा निकालती है, इसका एग्जांपल दिया मैंने, काई स्क्वेयर में कैसे, स्टूडेंट टी टेस्ट में कैसे, अनपेयर्ड और पेयर्ड में कैसे, ठीक है। ये टेक होम मैसेज, डाटा नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड यूज अनपैरामेट्रिक। फ्रॉम द डाटा द रिसर्चर मे कंक्लूड दैट द फ्रॉग विथ नो लेग कैन नॉट हियर, मतलब आपको ये कोई नहीं पढ़ा सकता कि आपका इंटर मतलब इन्फेरेंशियल कैसे निकालेंगे आप, है ना। आप ऐसा भी इन्फेरेंशियल निकाल सकते हो कि अगर फ्रॉग को पैर नहीं होंगे तो कैन नॉट हियर, राइट। लेकिन देयर इज नो सॉफ्टवेयर दैट कैन प्रोसेस द मीनिंग, मीनिंग आपको ही लगाना है, खुद को ही समझना है कि एग्जैक्टली मीनिंग क्या लगाना है। ओके, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच डॉक्टर किरण सर फॉर शेयरिंग योर नॉलेज विथ अस। डिफिकल्ट टॉपिक ऑफ दिस रिसर्च एंड स्टैटिस्टिक्स सब्जेक्ट विच आर यू एक्सप्लेन इट वेरी नाइसली एंड विच इज मीन्स ईच एंड एवरी स्टूडेंट्स उनके बेसिक कंसेप्ट भी इससे क्लियर हो गए होंगे। रियली थैंक्स अ लॉट सर फॉर गिविंग अस योर वैल्यूएबल टाइम फ्रॉम योर वेरी बिजी स्केड्यूल टाइम। थोड़ा सा ना ये अगर नहीं जाता था मतलब इंटरनेट तो इससे क्या होता है कि हम थोड़ा नो प्रॉब्लम सर बट इट्स रुक जाते हैं सभी इवनिंग लोगों की और बहुत लंबा बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत क्या पता कितना हेल्प हुआ। मैंने कोशिश तो की है सभी को कि हेल्पफुल हो। अच्छा बोलो, वेलकम बॉस। थैंक यू वेरी मच, नाइसली इलैबोरेट इन्फ्लेशनल स्टैटिस्टिक्स एंड इजी वे बट इट इज वेरी लॉन्ग टॉपिक सर। इट इज यस सर, यस सर, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू बॉस। And again, I would like to thanks Dr. Gaurav Savarkar sir, Dr. Suryavanshi sir, Dr. Chandurkar sir, and our Atacon ATS Student Wing President, Dr. Krishna Adyokar sir. Yes. Yes.
for organizing such kind of lectures, sir, for student benevolence. And not but least, I would like to thank each and every student for hearing and for staying over there. Thank you so much. Thank you. आपको भी thank you. आपने इतना अच्छा से सब कहे किया है कृष्णा और आप दोनों को thank you. Okay. Thank you, sir. Thank you, Sonia. Thank you, sir. Thank you.